Okay Google, turn on my gaming PC. तुम्हारे पास कोई गूगल नहीं है, चुपचाप खड़े होकर खुद ऑन कर लो वरना रैप्टा मार दूंगी। अरे यार I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. कैसे आप सभी लोग, वेलकम बैक टू द वीडियो गाइस। तो आज हम अपने डिस्कस करने वाले ब्रांड न्यू गेमिंग पीसी के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। Here is the inbox of discovering inside the box. Like, subscribe and share. जितनी भी चीजें मैंने इसमें यूज करी है मैं आपको सब की लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा ताकि आप वहां जाकर चेक कर सकते हैं और उसको खरीद सकते हैं। दोस्तों वीडियो शूट करते करते मजाक हो गया, मेरे भाई ना खेलने चले गए, 7:30 बज रहे हैं ना, तो 9:30 बजे तक आएगा। तो अब 2 घंटे में क्या करूँ, तो 2 घंटे में को वीडियो शूट करनी तो आई। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों मैं यूज़ करता हूँ डेल 24 मॉनिटर S2421HN फुल HD डिस्प्ले है इसका और अल्टीमेट क्वालिटी की स्क्रीन है ये। दोस्तों नेक्स्ट मैं यूज़ करता हूँ zebronics ट्रांसफॉर्मर 1 गेमिंग कीबोर्ड एंड माउस, बहुत अल्टीमेट है ये भी। दोस्तों नेक्स्ट मैं यूज़ करता हूँ मेंटिक गेमिंग माउस पैड विद RGB, ये भी बहुत सही है। दोस्तों नेक्स्ट मैं यूज़ करता हूँ zebronics गेम पैड मैक्स प्ले, इसकी कीज़ बहुत स्मूथ है। मैं यूज़ करता हूँ zebronics गेमिंग हेडफोन्स विद RGB, इसकी साउंड क्वालिटी बहुत अच्छी है, बेस और सारी जो मूवमेंट्स वगैरह बहुत ही प्यारी आती हैं इसके साथ। यूज़ कर रहा हूँ फिंगर्स की RG ब्रूनो SG फैशन PC केस, जैसा आप देख सकते हैं। दोस्तों पहले मैंने यूज़ करा gigabyte का P650B पावर सप्लाई, जो बहुत अल्टीमेट है ये। दोस्तों नेक्स्ट मैंने यूज़ करा है कूलर मास्टर का Hyper H410R RGB, जो इसके अंदर प्रोसेसर है वो है इंटेल का i7 11 जनरेशन प्रोसेसर। दोस्तों नेक्स्ट इसमें यूज़ करा है मैंने HP की 512GB की SSD। दोस्तों नेक्स्ट मैंने यूज़ करा है gigabyte का B506M गेमिंग HD मदरबोर्ड, जैसा आप देख सकते हैं बहुत ही अल्टीमेट मदरबोर्ड है इसके लिए। मैंने इसमें यूज़ करा है Asus टफ गेमिंग GeForce GTX 1650 का ग्राफिक कार्ड, जो बहुत अल्टीमेट है, OC एडिशन है ये वाला ग्राफिक कार्ड, जैसा आप देख सकते हैं। मैंने इसमें यूज़ करा है Acer का 16GB की रैम। बस फिलहाल वीडियो में नहीं, अगर आपकी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर कर देना गाइस। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, बाय बाय।